बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वर्स। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। माली पटवारी की जो जॉब्स आनी हैं उसके हवाले से बहुत सारे एस्पायरेंट्स सवाल कर रहे हैं, उनके तमाम सवालों के जवाब इस वीडियो में दिए जाएंगे। इसी तरह कैनाल पटवारी का फ़र्स्ट फ़ेज़ कंप्लीट होने वाला है, उसके जो टाइपिंग टेस्ट हैं वो कंटिन्यू हैं। जो सेकंड फ़ेज़ है वो कब से स्टार्ट हो रहा है वो कैंडिडेट भी जो है सवाल कर रहे हैं, बेताबी से उनको इंतज़ार है। तो वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि कब से सेकंड फ़ेज़ जो है वो स्टार्ट हो रहा है। तो ये तमाम जो आपके सवाल हैं इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। चैनल पर जो लोग नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक लाजमी कर दिया करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको जितनी भी जॉब्स आती हैं, ख़ास तौर पे टाइपिंग टेस्ट के रिलेटेड, जिस तरह जूनियर क्लर्क, डाटा एंट्री ऑपरेटर और इसी तरह असिस्टेंट की पोस्टें जितनी भी आती हैं, इसी तरह जो है कंप्यूटर ऑपरेटर या जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर, पटवारी की, इस तरह की जितनी भी जॉब्स आपके काम की होती हैं वो सब इस चैनल पर शेयर की जाती हैं। इसी तरह जितने भी एड्स आने होते हैं वो आपको पहले ही बता दिया जाता है कि ताकि आप जो है उसकी तैयारी पहले से स्टार्ट कर दें। इसी तरह PPSC, NTS, CTS, इसमें जितनी भी पोस्टें आती हैं वो भी अपडेट आपको इसी चैनल से मिल जाती है। तो तमाम लोग जो नए हैं वो चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करके आगे शेयर कर दिया करें ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। माली पटवारी का जो एग्ज़ाम है वो कब होना है, उसकी ऐड कब आनी है और ये जॉब्स आनी हैं या नहीं आनी, क्योंकि बहुत सारे एस्पायरेंट्स जो है वो इस बात पर ज़्यादा ज़ोर दे रहे हैं कि सर ये कब आनी है, आई क्यों नहीं है। तो मैंने पहले भी वीडियो मेरी पड़ी है चैनल पर, आप देख सकते हैं। वहाँ पे मैंने आपको वो फॉर्म भी दिखाया था कि उन्होंने डिपार्टमेंट को जो है वो फॉर्म भेजा है कि वो जितनी जितनी पोस्टें चाहिए, जितनी जितनी सीटें खाली हैं हर तहसील में, वो डिपार्टमेंट को भेजें। तो वो ऑलरेडी वीडियो मैंने बनाई है, वहाँ पे मैंने शेयर कर दिया है, तो वो आप देखें तो उधर से आपको क्लियर हो जाएगा। बाकी ये जो अफवाह चल रही है कि जॉब्स आनी नहीं माली पटवारी की, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि माली पटवारी की जॉब्स जो हैं वो लाजमी आनी है। अगस्त में इंशाल्लाह इसका ऐड आ जाएगा और लेट हो सकती है, लेकिन ये नहीं कि आनी नहीं बिल्कुल। इसलिए क्योंकि इसमें टाइपिंग टेस्ट है, ओनली सिर्फ टाइपिंग टेस्ट होगा और साथ में प्रोफिशेंसी टेस्ट होगा। 40 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग इसमें मांगी जाएगी इंग्लिश में, और इसी तरह इसका प्रोफिशेंसी टेस्ट होगा और इसमें जो रिटन टेस्ट है वो नहीं होगा। इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट जॉब है आपके लिए। जो लोग कैनाल पटवारी का टेस्ट पास नहीं कर सके उनके लिए ये बहुत अच्छी जॉब है और बहुत सुनहरी चांस है एक और, क्योंकि उनकी टाइपिंग स्पीड अब अच्छी खासी होगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मेहनत की है लेकिन उसके बावजूद वो रिटन टेस्ट में फ़ेल हो गए या टाइपिंग टेस्ट में फ़ेल हो गए, तो उनको एक और मौका मिल जाएगा। इसलिए मैं एडवांस आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप अभी से अपनी तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो जब ये इंतज़ार करते रहते हैं कि जॉब कब आएगी उसके बाद हम तैयारी शुरू करेंगे, तो ये गलत चीज़ होती है। इसी वजह से जो है अब जो लोग फ़ेल हो रहे हैं, क्योंकि वो ये इंतज़ार करते रहे कि कब टेस्ट की डेट आएगी और डेट आ गई, क्योंकि टेस्ट तो होना ही होता है। इसमें लेट हो जाती है लेकिन टेस्ट, रिटन टेस्ट या आपका टाइपिंग टेस्ट, ये तो होना ही होना होता है। इसलिए अपनी तैयारी जो है वो पहले से स्टार्ट रखें। तो माली पटवारी की जो है वो मैं आपको ये बात तो क्लियर कर दूँ कि वो जॉब लाजमी आनी है, क्योंकि पिछली दफ़ा जब भर्ती हुई थी तो उसमें आधी से ज़्यादा जो डिस्ट्रिक्ट हैं या तहसीलें हैं वहाँ पे भर्ती जो है वो कैंसिल हो गई थी, कंप्लीट प्रोसेस नहीं हुआ था। तो वो दोबारा प्रोसेस भी कंप्लीट होगा और साथ में जहाँ पे भर्ती हो चुकी थी वहाँ पे उन्होंने जो है वो पूरा डाटा उन्होंने मांग लिया है कि मज़ीद जो सीटें खाली हैं वो हमें बता दें, ताकि जो पहले भर्ती रह गई थी उसके साथ जो नई सीटें जो खाली हो गई हैं वो भी साथ में फ़िल हो जाएंगी। तो ये बात मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि ये जॉब्स इंशाल्लाह अगस्त में आनी है। थोड़ी बहुत आगे पीछे हो सकती है, लेट हो सकती है, लेकिन जॉब्स लाजमी आएंगी। इसके हवाले से आपने मज़ीद जानना हो तो इस माली पटवारी के हवाले से चैनल पर ऑलरेडी वीडियोस पड़ी हैं, वहाँ पे जाके आप जो विज़िट करें और आपको क्लियर हो जाएगा। इसी तरह आप कैनाल पटवारी के हवाले से बात करें तो कैनाल पटवारी का फ़र्स्ट फ़ेज़ कंप्लीट होने वाला है। 11 तारीख के बाद सेकंड फ़ेज़ के जो टाइपिंग टेस्ट हैं उनकी डेट्स आनी शुरू हो जाएंगी। तो ये आप देख लें कि आपका फ़र्स्ट फ़ेज़ में था या सेकंड फ़ेज़ में, क्योंकि ये बहावलपुर वाला जो एरिया है, ये तमाम एरिया जो है इसमें जितने भी डिवीज़न्स आते हैं ये तमाम सेकंड फ़ेज़ में थे। तो मज़ीद जो है वो आप देखें कि आपने फ़र्स्ट फ़ेज़ में दिया था या सेकंड फ़ेज़ में। अगर आपका सेकंड फ़ेज़ में है तो 11 जो है जुलाई के बाद आप अपनी तैयारी पकड़ लें कि आपका कभी भी आ सकता है। ये इसमें कोई तरतीब नहीं कि पहले कौन सा आएगा, क्योंकि 11 जुलाई के बाद सेकंड फ़ेज़ शुरू होगा और सेकंड फ़ेज़ में जितने भी है उसमें कोई भी जो है वो डिस्ट्रिक्ट पहले उसका नंबर लग सकता है। तो इसलिए अपनी तैयारी जो है वो बिल्कुल तेज़ कर दें। और टाइपिंग टेस्ट जो है ये आपकी लाइफ आप सेट कर सकती है, क्योंकि अगर आप टाइपिंग टेस्ट निकाल जाएंगे तो आपको जॉब मिल जाएगी, क्योंकि कंपटीशन इसमें बिल्कुल नहीं है, इतने लोग ही पास नहीं हो रहे जितनी सीटें हैं।
अगर हो भी जाते हैं तो आगे डिप्लोमे का बड़ा मामला चल रहा है। मुझे तकरीबन 15 से जो है 20 लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल उन्होंने प्राइवेट डिप्लोमा लगाया, वो कहते हैं सर डिप्लोमा बनवा दें, तो वो अब नहीं हो सकता, क्योंकि जो पहले आपने फॉर्म फिल किया था उसमें जो आपने डिप्लोमा लिखा है, जितने मार्क्स लिखे हैं, जो कुछ भी आपने उधर लिखा है वही आगे चलेगा। ये नहीं कि पहले आपने किसी और कॉलेज का उधर सारा डाटा इंटर किया है जब आपने अप्लाई किया है और बाद में आप जो है कोई और जो है डिप्लोमा लेके अपने साथ चले जाएं जब इंटरव्यू में, तो वो आपका बिल्कुल भी उधर रिजेक्ट हो जाएगा लाजमी तौर पे। इसलिए वहाँ पे जो है बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो वहाँ पे निकल जाएंगे इंटरव्यू में। अगर उनका टाइपिंग टेस्ट पास हो भी जाता है तो मेरे हिसाब से जिस तरह लोग बता रहे हैं कि उन्होंने प्राइवेट डिप्लोमा लगाया या फेक डिप्लोमाज लगाए हैं कंप्यूटर के, क्योंकि गवर्नमेंट का जो है वो डिप्लोमा चाहिए था लेकिन लोगों ने प्राइवेट वैसे ही बनवा के लगा दिए। तो वो बहुत सारे जो है कैंडिडेट हैं ऐसे जो टाइपिंग टेस्ट भी उनकी अच्छी है, टाइपिंग टेस्ट वो क्लियर कर जाएंगे, लेकिन आगे जाके डिप्लोमा ना होने की वजह से वो निकल जाएंगे। तो ये जो जब फाइनल पहुंचेंगे ना, इंटरव्यू हो के जो लिस्ट लगेगी, तो मेरे ख्याल में वहाँ पे इतने बंदे नहीं होंगे जितनी सीटें हैं। इसलिए आप अपनी जो है वो टाइपिंग पे फुल फोकस करें और अगर आपकी टाइपिंग पास हो जाती है तो आपकी नौकरी पक्की है। अब बहुत सारे जो है वो स्टूडेंट ये कह रहे थे कि सर उनका रिटन टेस्ट पास नहीं हुआ या उनकी टाइपिंग टेस्ट फेल हो गया है या वो डीमोटिवेट हो चुके हैं। तो उन्होंने मुझे कहा, मुझे अब नाम नहीं याद, तो कुछ स्टूडेंट्स से ये कह रहे थे कि सर थोड़ा बहुत मोटिवेट भी कर दें। तो मैं आपको ये बात बता दूं कि जिन लोगों की टाइपिंग टेस्ट क्लियर नहीं हुआ या जिन लोगों का रिटन टेस्ट क्लियर नहीं हुआ कैनाल पटवारी में, वो बिल्कुल भी मायूस ना हों, क्योंकि ये हॉस्पिटल में जो है वो जॉब्स आती हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर की, कंप्यूटर ऑपरेटर की, जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर की। इसी तरह अब असिस्टेंट की पोस्ट में भी टाइपिंग जो है वो मांगते हैं। तो इस तरह आपकी कहीं ना कहीं जॉब हो जाएगी अगर आप अपनी टाइपिंग पे फोकस रखेंगे। मैं आपसे वादा करता हूं कि मैं इस चैनल पर आपको जो भी जॉब्स टाइपिंग टेस्ट के रिलेटेड आएंगी वो ख़ास तौर पे आपको बताऊंगा। जो कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट में इसमें फ़ेल हो गए हैं या जिनकी टाइपिंग है लेकिन कैनाल पटवारी के जो है वो जॉब्स के बाहर हो गए हैं, तो उनको इंशाल्लाह कहीं ना कहीं ज़रूर मिलेगी, क्योंकि आगे माली पटवारी की जॉब्स आ रही हैं। इसी तरह मैं आपको मज़े की बात बता दूं, बहुत आपके लिए गुड न्यूज़ है कि ये जो अराजी रिकॉर्ड सेंटर है, ये जो कंप्यूटराइज दफ्तर बने हुए हैं माली पटवारी के जैसी नौकरी होती है, ये इसमें होता है SCO, सर्विस सेंटर ऑफिशियल। तो ये जो है लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी इसको कहते हैं और इनके दफ्तर जो है वो हर तहसील में बने हुए हैं। वहाँ पे जो है SCO, सर्विस सेंटर ऑफिशियल और असिस्टेंट की पोस्टें आ रही, बड़ी ज़बरदस्त पोस्टें हैं और इनकी पावर जो है वो माली पटवारी से भी कहीं ज़्यादा है और इनका काम जो है अपने ऑफिस में होता है। और ये जो है जितनी भी ज़मीनें हैं इनके इंतकाल हो रहे होते हैं, ये ज़मीनों के जितने भी मामला चल रहे होते हैं ये इनके ही अंडर आते हैं, जिस तरह माली पटवारी के आते हैं। लेकिन वैल्यू अगर देखें तो वो SCO की माली पटवारी से भी ज़्यादा, और ये सीटें आ रही हैं, ये अपकमिंग में आ चुकी हैं, 400 प्लस सीटें हैं। तो इनके लिए इंशाल्लाह आप तैयारी करें, इसके लिए भी आपको अपडेट मिलती रहेगी इसी चैनल पर। इसके अलावा जितनी भी जूनियर क्लर्क की पोस्टें आती हैं और बहुत सारी आएंगी, बजट के बाद इंशाल्लाह बहुत सारी पोस्टें आएंगी, तो आप लोग जो है वो अपनी टाइपिंग पे फोकस रखें। जिनकी पास नहीं हुई वो भी टाइपिंग छोड़े ना, क्योंकि ये टाइपिंग ऐसी चीज़ है जो आपको कहीं ना कहीं पहुंचा देगी। कोई ना कोई जॉब आपकी इसी टाइपिंग बेस पे हो जाएगी। तो आप जो है अपनी टाइपिंग पे फोकस करें और जो सेकंड फेज़ वाले हैं वो अपनी तैयारी पकड़ें, इंशाल्लाह जल्द ही उनकी भी टाइपिंग स्टार्ट हो जाएगी। मज़ीद आपका कोई भी सवाल हो तो वो आप सारे सवाल जो है कमेंट कर दिया करें, या अगर आपने किसी का ज़्यादा संगीन जो है वो मामला है कोई डिप्लोमे के हवाले से या कोई ऐसा सवाल है जो कमेंट में क्लियर नहीं हो सकता, तो वो जो है वो व्हाट्सअप नंबर पे रब्ता कर सकता है। तो व्हाट्सअप नंबर जो है वो थंबनेल पे भी दिया हुआ है और आप नोट भी कर लें, 030875955654। इस नंबर पे आप रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको कोशिश करूँगा कि आपका सवाल क्लियर हो। मेरी यही कोशिश होती है कि जो मेरे स्टूडेंट हैं उनमें से जो है ज़्यादा से ज़्यादा ये जॉब हासिल करें। अगर इस जॉब से रह जाते हैं तो मैं उनके साथ हूँ, इंशाल्लाह नेक्स्ट जो है जॉब्स आ रही हैं वो आपके साथ शेयर करूँगा और उनकी भी कंप्लीट जो है वो तैयारी का तरीक़ाकार भी बताऊँगा। और इंशाल्लाह आप जो है इस चैनल पर जुड़े रहेंगे तो आपको कहीं ना कहीं आपको जॉब तक इंशाल्लाह पहुँचाएँगे ज़रूर, क्योंकि हमारी तो कोशिश है, हम आपको गाइड करेंगे, अच्छा आपको बताएंगे कि आपने इस पर अप्लाई करना है लाजमी और इसकी तैयारी कहाँ से करनी है। अगर रिटन टेस्ट है तो वो तैयारी आपने कहाँ से करनी है, क्योंकि मोस्टली जो कंप्यूटर ऑपरेटर या जूनियर क्लर्क या डाटा एंट्री ऑपरेटर इस तरह की पोस्टें आती हैं, तो इनका जो रिटन टेस्ट होता है वो थोड़ा स्पेशल किस्म का होता है। वो जर्नल टेस्ट नहीं होता, बल्कि उसमें जो कंप्यूटर वो ज़्यादा होता है, जनरल नॉलेज कम होता है। तो ये सारी चीज़ें भी आपको बताएंगे और कहाँ से आपने तैयारी करनी है
अगर कोई हमसे तैयारी करना चाहे तो उसको तैयारी भी प्रॉपर तरीके से करवाएंगे, नोट्स भी प्रोवाइड करेंगे। तो ये तमाम चीज़ें इंशाल्लाह आपके साथ चलेंगे अगर आप हमारा साथ देंगे, क्योंकि आप जो है वो हमें प्यार देंगे तो हम आपकी भी फ़िक्र करेंगे और आपके साथ चलेंगे। आपसे ये रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक लाजमी कर दिया करें, क्योंकि जब आप किसी का भला सोचते हैं, वीडियो को लाइक करने से ये है कि वीडियो आगे चलती है, आगे बहुत सारे लोगों तक पहुंचती है। और जब लोगों का फ़ायदा आप सोचेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी मदद करेगा, क्योंकि उम्मीद सारी अल्लाह ताला पे रखनी चाहिए और मेहनत करनी चाहिए, क्योंकि मेहनत हमारे हाथ में है। बाकी जॉब का मिलना और ना मिलना ये हमारी किस्मत पे है, और अल्लाह ताला की रज़ा अगर होगी तो इंशाल्लाह हमें कहीं ना कहीं पे जॉब, आप ये सोचा करें कि अगर अल्लाह ताला की रज़ा होगी तो आपको कहीं ना कहीं जॉब ज़रूर मिल जाएगी। इसलिए अल्लाह ताला पे यकीन रखें, लोगों पे यकीन ना रखें और मेहनत करें, अपनी मेहनत पे यकीन रखें और अल्लाह ताला पे यकीन रखें। इंशाल्लाह आपकी मेहनत ज़ाया नहीं जाएगी। आपका कोई भी सवाल हो आप खुल के जो है वो पूछ सकते हैं। नंबर मैंने बता दिया 0308 7595 इस नंबर पे आप रब्ता करें। आपका कोई भी सवाल हो इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगा कि उसका आपको जवाब दिया जाए।